Hello, Raja sir. I first of all thank you all for making your great effort successful for making Bhagalpur green and making an example, live example to learn people from you how to keep the environment green and their surroundings green first. So my basic question is that it's very great that you are doing this and it's also looking very good. I really want to ask, I'm very keen to know that what were the real problems you faced by doing this, because it's not so easy for everyone, because there are people who are interested in gardening, horticulture and things, but there are people exactly, thank you so much for asking this question, and this question is a very pertinent question, because you know it's very hard to convince people these days to go for plantation, you know, rather in this materialistic world, they don't believe in gardening, they don't believe in growing their own food. Everything they require is a 2-minute Maggie, you know. They don't have such time to spare in their garden. They don't, what I convince them is like, whenever you work in your garden, whenever you do a garden, there are few things which you are going to get. First of all, we at the age of 30, even I am 45, I am suffering from blood pressure. Believe me, guys, when I adopted this gardening, touch wood, I won't say, my BP is well controlled, and I'm living a very stress-free life. I'm very away from the hoopla of, you know, what is going in and around of my city. When I'm in my abode or Shangri-La or Utopia, what I call, you know, what I have created. So when I'm there, I feel that, you know, I'm in my Amazon, you know, I'm in my Amazon jungle. The chirping of the birds, the little butterflies, the different kinds of moths. So I tell people that when you see, the main hurdle is convincing them to adopt plantation. You know, they feel that this is not their cup of tea. This plantation gardening should be done with a government machinery, that is their work, the municipal corporation, they should be doing it. Actually, we don't want to take the onus of burden on our shoulder. You know why we are here today, why Nayanji has to create a platform? This is the basic question here. Why we have to talk about the gray and sludge water? Why we are not using our own grey and sludge water from our kitchen and the bathroom to our own garden? Why we are wasting those waters outside? That is the most. हमने पढ़ा था साइंस में 6 or 7 में जो एक 6 or 7 लेयर का जो स्टेप्स होता है, जो चारकोल, सैंड और ग्रेवल ये मिला के जो हम लोग एक प्यूरिफिकेशन सिस्टम करते थे, तो क्यों नहीं उस प्यूरिफिकेशन सिस्टम को आज के डेट में एक पाइप के रूप में आप पास कराओ, उसी सिस्टम को उसी मटेरियल से एलम लगाओ, फिटकरी जिसको बोलते हैं, और जो भी चीजें हैं, मैं साइंस का स्टूडेंट नहीं हूं, आई एम एन आर्ट स्टूडेंट, यू नो बेटर देन मी, व्हाट आई एम सेइंग इज उस चीज को इंप्लीमेंट करके अपने किचन वाटर को, जो मैं करता हूं, आप कभी आए मेरे गार्डन में आप देखिएगा, जो मेरा किचन का पानी है वो पाइप से, इतना दिन वो बाहर जाता था, मैंने पाइप से उसको मेरे कैना के बेड में, कैना एक फ्लावर होता है जिसको आप हिंदी में केला फूल बोलते हैं, मैंने डाइवर्ट किया हुआ है। डाइवर्ट करने से पहले मैंने उसमें 3-4 प्यूरिफिकेशन का चीज लगा दिया है, जिससे कि उसमें स्मेल, उसमें टॉक्सिक लेवल जो पानी का है वो कम गया है, जो कार्सियोजेनिक इफेक्ट्स है पानी का वो कम गया है। तो अगर हम इस पानी को अपने गार्डन में यूज कर सकते हैं, तो नैन जी जब एक दिन मेरे को बता रहे थे कि यूनिवर्सिटी एरिया में एक पिक्चर आई थी, मैं देखा था, वो टैग थे उसमें कि कोबी की सिंचाई जो है नाले के पानी से हो रही है, उसमें कुछ नहीं ज्यादा करना था, उनको जाके बस एक काउंसलिंग करना था कि पानी वही रहेगा, प्यूरिफिकेशन में बस आपको बदलाव लाना है, और वो जो कार्सियोजेनिक इफेक्ट है वो पानी में जो हम खाएंगे और जिसके चलते हम टाटा मेमोरियल पहुंच जाएंगे आज से 5 साल 10 साल के बाद, तो कृपया आप लोग वहां पे हमें ना भेजें, ठीक है? तो उसके लिए थोड़ा सा, जस्ट थोड़ा सा, और उसमें लागत भी ज्यादा नहीं आएगा, ठीक है? तो प्लीज आप लोग हम लोगों को इतना सा मेहरबानी कीजिए कि पानी को प्यूरिफाई कीजिए। सो दीज आर द हर्डल्स, यू नो, विच आई फेस्ड, यू नो, कन्विंसिंग पीपल
they till today think that gardening is a luxury item. It's not that they should adopt gardening to make their, you know, environment, environment pollution free, growing their own food, making benefit for the community where they are living, providing benefits to their neighbor. Because once there is an ample food crops in your house, you can distribute it. सर आई हैव अ क्वेश्चन. हम अक्सर रोड पे जाते हैं तो हम अक्सर देखते हैं नाली का पानी, मतलब वो लोग डालते हैं कोबी में. जैसे अभी कोबी का सीजन आ रहा है तो हम अक्सर देखते हैं कोबी में डाला जाता है सर. तो सर इंस्टेंट पोजीशन पे उनको समझाने के लिए क्या करना पड़ेगा हम लोग को, ये हमको जानना है. उनको कुछ नहीं करना पड़ेगा सर. उनको आप अपने मोबाइल पे कुछ मत कीजिए. आप लॉग इन कर जाइए टाटा मेमोरियल कैंसर हॉस्पिटल बॉम्बे का और उनको 10-5 बेड दिखा दीजिए वहां पे और एक ही चीज बोलिए कि भैया ये जो तुम कर रहे हो ना, ये यहाँ भेजने के लिए कर रहे हो और इससे सिर्फ हम नहीं ये होंगे, ये तुम्हारा पूरा समाज जिसमें तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे नेबर, सारे लोग प्रभावित होंगे. और सर, अभी 85% लोग भागलपुर में वही सब्जी खा रहे हैं सर. मतलब अगर जब मेन मार्केट का बात छोड़ दें तो इधर जो नॉर्मल मिर्जान साइड में जो हथिया लगता है, इधर बाल्टी ककना चौक साइड में जो हथिया लगता है, सब में सर वही आ रहा है सर. आप सर एक बात बताएं, मेरे से आप लोग कितना कितना काम करवाइएगा. मैं एक मुहिम चला रहा हूं कि ग्रीन योर ओन सिटी, ठीक है, मेक योर सिटी ग्रीन. ये जो वाटर वाली चीज है, बहुत सारी संस्था है और ये देख रही है रोज कि ये हो रहा है. आप बताइए सर, भागलपुर में इतने एनजीओज हैं, इतने प्राइवेट लोग हैं, क्या वो अगर चाहे तो इसको एक मुहिम के रूप में लेके, इसको एक कुछ नहीं करना है इसमें, इसमें हमें ज्यादा कुछ नहीं करना है, काउंसलिंग करना है सर. उन लोगों के पास जाके बैठ के एक काउंसल, अभी जो हम लोग काउंसलिंग आपस में कर रहे हैं, ये उन लोगों के पास जाके काउंसलिंग करना है, इसका प्रोज एंड कॉन्स बताना है. और जब वो जान जाएंगे कि अच्छा उनके हाथ में भी कुछ दिन के बाद वो कार्सिनोजेनिक इफेक्ट दिखने लगेगा, उनके उंगलियों में दिखने लगेगा, ये चीज उनको बताना है, डेफिनेटली देयर विल बी अ चेंज, देयर विल बी अ चेंज. आप बिलीव नहीं करेंगे, यहां मैं एक बात बता दूं सर नैन जी को. मेरे घर के सामने 2-3 साल पहले तक अगर आप मेरे बाउंड्री वॉल से अंदर जाते सर, मतलब अंदर आते मेरे प्रेमाइसेस में, 7 types ऑफ फीसेस आपको लांग के आना पड़ता. 7 types ऑफ फीसेस, जो पॉटी जिसको आप बोलते, आपको लांग के मेरे घर आना पड़ता, जिसमें डॉग, घोड़ा, बकरी, मतलब कुत्ता, लास्टली ह्यूमंस का भी, लास्टली ह्यूमंस का भी. तो हमने काउंसलिंग कर करके ये टोटली जो है ये बंद हो गया है. नाउ इट इज क्लीन, लोग समझने लगे हैं इसकी अहमियत. इसी तरह काउंसलिंग करके सर हम लोग हर चीज को कर सकते हैं.